एवरीवन, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। हर हर महादेव। तो आज हम महाबलेश्वर के लिए निकल चुके हैं। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है, अच्छी लगती है, तो प्लीज़ इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। यहाँ पर मतलब मज़ा आ गया, दिल खुश हो गया यहाँ घूमकर। बहुत ज़्यादा सुंदर है। मेरे पास वर्ड्स नहीं है बताने के लिए, इतना ज़्यादा सुंदर है यहाँ पर जो नेचर है। यहाँ पर इतनी गहरी पहाड़ी है, इतनी ये मेरी जिया जी हैं और हम लोग सब ने बहुत मस्ती की, बहुत मज़ा आया। और आगे चल के मैं आपको एक दोस्त से भी मिलाना चाहती हूँ, वो है ये मंकी, पता नहीं कहाँ से आ गया था।